सो हाय फ्रेंड्स, तो आज मेरा बर्थडे था तो बहुत लोग आए तो मुझे गिफ्ट मिला तो आपको दिखाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले इससे देखते हैं क्या मिला है। पर्स मिला है, ये कुछ ऐसा है रखा अंदर से, चेन दे रखी है टांगने के लिए। चलो, और ग्रीन कलर का 2 पर्स। अब नेक्स्ट दिखाते हैं। रुक जा, क्या है नेक्स्ट? बिजनेस वर्ल्ड दिखाओ मेरी तरफ करके। आप देख सकते हैं बिजनेस वर्ल्ड। अब हम देखते हैं ये क्या काला काला मिल गया। ये मिला है हमें बिजनेस, पैसे भी मिले हैं बहुत सारे। ये वो टाइटल वाइटल भी मिले हैं। ये पैसे, ये गोटियाँ, हाउसेस, ये वो डाइस, ये होती है टिकट्स। टिकट्स मिली है। तो हम आपको नेक्स्ट चीज दिखाते हैं। कैसा लगा बताइए, अच्छा है ना? तेरे को कैसा लगा? अच्छा, ठीक है। सो हम नेक्स्ट दिखाते हैं। पहले उसको अनबॉक्स कर दे रहे हैं वीडियो कर। सो फ्रेंड्स, हमने अनबॉक्स कर दिया। इसमें निकला है बारबी डॉल। ये किसने दी है? मामा ने। सो अब हम नेक्स्ट दिखाते हैं। हम नेक्स्ट अनबॉक्स करते हैं। ये मिला है हमें 3D मून लाइट। कैसा लगा? अच्छा, बहुत अच्छा है। ये वुड भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है। हमारी तो मासी ने दी है। और रात में जलाएंगे, बाद में दिखाएंगे आपको। ओके, वीडियो के एंड में दिखा सकते हैं या फिर बाद में कभी। अच्छे से कर देती है वो लकड़ियाँ। बाद में कर देंगे। अब हम दिखा रहे हैं। अब हम दिखाए लास्ट गिफ्ट हमें मिला है पिक्सल। चलो खोलते हैं। कैंची से खोल। किसने दिया ये दिया है, पता नहीं। जल्दी खोल। तो खुलता भी नहीं। अनबॉक्स हो रहा है पिक्सल। हमने कभी खेला तो नहीं, पर आज खेलने जा रहे हैं। पिक्सल आर्ट ही तो होती है। चलो खोलो, चलो भैया। अब हम खोलेंगे ऐसे। आराम से खोल। ये दिखाया मैनुअल। रुक मैं ये कुछ ऐसे मिला है हमें कि कैसे ऐसे क्या होता है? मैनुअल कहते हैं ऐसे। ये गोटियाँ ऐसी मिली है। ये कुछ हमें क्या है? ये अजीब सा है, कुछ स्टेप्स है। ये हमें मिला है पिक्सल, देख सकते हैं आप। इससे हमें मिला था ये, पता नहीं। ये हमें डिजाइन्स मिले हैं। और हाँ, नहीं, इसमें इनमें से एक भी कोई कार्ड निकालना है, वो इधर रखना है इसके ऊपर, और उसके बाद टक टक। और ये आप देख सकते हैं, पता नहीं कोई मशीन मिली है निकालने के लिए। अच्छा है। ऐसे इसमें ये सब रखे हैं। बहुत सारे कलर्स के पिक्सल्स हैं। बहुत अच्छा है। जिसने भी दिया थैंक यू। थैंक यू बोलो। थैंक यू। ये मैग्नेट्स हैं। ऐसे पकड़ना है ना, फिर ऐसे रखना है। और कुछ है नीचे? नहीं। तो बाय फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में क्या है, क्या आज तो बर्थडे है ना। चलो बाय।